अभी बता। लहसुन और अदरक। लहसुन डाल रहे हैं, ठीक है। लहसुन और अदरक हमने दोनों चीज़ें डाल ली हैं। हमारे पास कढ़ाई छोटी है लेकिन हम मैनेज कर रहे हैं। ये हम जो है ना ख़ास तौर पे उनके लिए हैं जो कि फैमिली से दूर रहते हैं और ख़ुद पकाने की कोशिश करते हैं। एक छोटी सी ट्राई है हमारी।